दोस्तों ये लड़का अपने गर्लफ्रेंड के साथ बिस्तर पर सोया होता है, तभी इसका प्रेग्नेंट वाइफ अपने हस्बैंड को बिना बताए हॉस्पिटल से घर चला आता है। और जैसे ही कमरे के अंदर आता है तो अपने हस्बैंड को और लड़की के साथ बिस्तर पर सोता हुआ देखकर इस प्रेग्नेंट डॉक्टर लड़की का होश उड़ जाता है। तभी ये गुस्से में जमीन से एक डंडे को उठाती है और अपने हस्बैंड को मारने की सोचता है, लेकिन ये लड़की ऐसा नहीं करती है। आखिरकार इस लड़के के साथ क्या हुआ ये जानने से पहले ऊपर वाले जो भी मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा तो माता पिता को हमेशा खुश रखना, और आप लोग कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिख कर जाना। अंत में प्रेग्नेंट डॉक्टर गुस्से से इस लड़की का बाल को खींच लेती है। हस्बैंड पर गुस्सा करना लगता है, तभी इसका हस्बैंड बोलता है कि ये एक पुतला है।